भाई मैं खड़ा हूँ इस टाइम बद्रीनाथ में 10,270 फीट ऑल्टीट्यूड। भाई इतना प्रेशर यहाँ का वो है। चिप्स के पैकेट देखो, सारे के सारे चिप्स के पैकेट फुल के एकदम गुब्बारे जैसे हो गए हैं। मेरा तो भाई क्या लग रहा है भाई साहब, एकदम मेरा टूटा भी ना अब अंदर। बद्रीनाथ पहुंच चुके हैं भाई।